जांच में पता चला है कि कफ सिरप में जहरीले केमिकल की मात्रा सेफ लिमिट से 500 गुना ज्यादा थी। 500 गुना। फिर भी जो ड्रग इंस्पेक्टर इसकी जांच करने गए और इसको पकड़ ही नहीं पाए, उनके लिए हमारा एक संदेश। एक अपील हम उन लोगों से भी करना चाहते हैं जो इन दवाओं का इंस्पेक्शन करने इन कंपनीज में गए थे और इन दवाओं को पास बोलकर आ गए थे। हम उनसे कहना चाहते हैं कि भले ही पूरी दुनिया आप पर शक कर रही है, आप चिंता बिल्कुल मत करिए, अपना कॉन्फिडेंस ऐसे ही बनाए रखिए। अगली बार जब आप इन कंपनीज में इंस्पेक्शन करने जाएं तो दुनिया को गलत साबित करने के लिए लाइव कैमरे पर एक शीशी दवा खुद भी पी लें और पूरी दुनिया को दिखा दें कि आप कितने ईमानदार आदमी हैं। कुछ तो करना ही पड़ेगा, है ना भाई?